मॉड्यूल को विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आपने आईगॉग, HMIS और UIDAI जैसी बाहरी एजेंसियों के साथ डाटा साझा करने के लिए प्रणालियों को एकीकृत करने पर महत्वपूर्ण कार्य किया। श्री राकेश कुमार चतुर्वेदी, चल टिकट निरीक्षक, उत्तर पश्चिम रेलवे। आपने अनियमित यात्रा के 17,657 मामलों से 1.01 करोड़ रुपए की असाधारण वसूली की, जो मंडल में किसी भी टिकट चेकिंग स्टाफ द्वारा सबसे अधिक है। श्री राकेश कुमार चतुर्वेदी। श्री अशोक कुमार मीना, उप सलाहकार एवं मुख्य